हेलो बच्चों, स्वागत है हमारे इस चैनल में हाउस किड्स एजुकेशन में। बच्चों, आज हम आप लोग को पढ़ाएंगे ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट। बच्चों, हम शेप को रंगेंगे भी और आप लोग को दिखाएंगे। सबसे पहले बच्चों चलिए हम कलर्स के नाम बता देते हैं आप लोगों को। रेड कलर, येलो कलर, पिंक कलर, ब्लू कलर, ऑरेंज कलर, ब्लैक कलर और हमारा क्या बच्चों, ऑरेंज कलर। चलिए बच्चों हम रंगते हैं। ए फॉर एप्पल, ए फॉर एप्पल। ए फॉर एप्पल। चलिए बच्चों, एप्पल को हम किससे रंगते हैं? पिंक कलर। एप्पल को किससे रंगते हैं बच्चों? पिंक कलर। इसके बाद बच्चों हम किससे रंगते हैं? ग्रीन कलर। बी फॉर बॉल। बी को भी हम रंग लेते हैं बच्चों। बी फॉर बॉल। बी फॉर बॉल। बी बच्चों, बी हो गया पूरा। बी फॉर बॉल। चलिए बच्चों, सबसे पहले हम रंग लेते हैं ब्लैक कलर। नेक्स्ट पिंक कलर। उसके बाद बच्चों किससे रंगते हैं? येलो कलर। फिर उसके बाद कौन सा रंग लेते हैं बच्चों? ग्रीन कलर। फिर बच्चों किसे रंगते हैं? ब्लू कलर। लास्ट में बच्चों किसे रंग देते हैं? रेड कलर। ये हमारा हो गया बॉल। चलिए बच्चों लिखते हैं सी फॉर कैट। सी फॉर कैट। सी फॉर कैट। चलिए बच्चों कैट को रंगते हैं। सबसे पहले बच्चों येलो कलर। नेक्स्ट रेड कलर।
बच्चों वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुंचता रहे। थैंक यू बच्चों।